ये जो इतना यू खतरनाक व्यू है ये कायलाना के पीछे सिद्धनाथ महादेव जी के मंदिर के पास है। बहुत शानदार व्यू आता है। ये देखो बहुत खतरनाक है, ये बहुत खतरनाक। अच्छा ये जो महादेव जी का मंदिर ये। और साथ में ये भी बताना है मैंने ये वीडियो किस ऐप से एडिट की है, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करना। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी करना एंड सब्सक्राइब भी करना। थैंक यू। जय हिंद।